तो आज हम रिव्यू देने वाले हैं शार्प्स राइफल की। इसके अंदर एक ब्रिटिश सोल्जर की स्टोरी दिखाई गई है। वो ब्रिटिश सोल्जर उसकी तलवार को धार लगाता है कि उसके एक कमांडर पर दुश्मन हमला करते हैं। दुश्मन की एक सर्च टीम हमला करती है, तो वो उन तीनों को मारकर अपने कमांडर की जान बचाता है। तो कमांडर उससे खुश होकर उसे प्रमोशन देकर एक काम सौंपता है कि उसका मैसेज उसके एक आउटपोस्ट पर बैठी हुई एक बटालियन के पास लेकर